था कि सबको गायनोवेदा जो हमारी ब्रांड है उसकी पूरी तरह से इन्फॉर्मेशन मिले क्योंकि हम एट गाइनोवेदा वी आर इंडियाज फर्स्ट आयुर्वेदा फर्टिलिटी क्लिनिक और इस तरह की क्लिनिक आज तक कभी भी इसके पहले भारत में पाई नहीं गई है आयुर्वेदा जो हमारा 5000 साल पुराना वैदिक मेडिसिन सिस्टम है उसकी जो पावर है उसको यूज़ करके हम जो कपल्स इनफर्टिलिटी से वो डिफिकल्टी से गुजर रहे हैं उनको हम पेरेंट्स बनने की खुशी देते हैं आज आप देखेंगे हमारे पीछे जो नंबर यहाँ पर हमने लिखा है ग्यारह हज़ार से भी ज़्यादा ब्यूटीफुल एंड प्रेशियस गाइनोवेदा बेबीज़ ये जो टर्म है गाइनोवेदा बेबीज़ ये हमें उन कपल से मिली है जिनको बताया गया था कि वो शायद कभी भी अपनी ज़िंदगी में पेरेंट्स नहीं बनेंगे सो आयुर्वेदा और टेक्नोलॉजी और कम्युनिटी ये तीनों चीज़ों को जोड़ के हम भारत का पहला आयुर्वेदा फर्टिलिटी क्लिनिक ला रहे हैं आज हम जहाँ आपसे बात कर रहे हैं वो हमारा क्लिनिक पुणे में विमान नगर में जहाँ पर है हम वहाँ पे आपसे बात कर रहे हैं हमारा महाराष्ट्र में अभी स्ट्रॉन्ग प्रेजेंस होने वाला है मुंबई वी ऑलरेडी हैव अ क्लिनिक जो पिछले आठ महीने से सॉलिड रिस्पॉन्स मिला है तरह तरह के स्टोरीज़ बाहर आ रहे हैं जो लोग आ रहे हैं कोई नागपुर से सत्रह घंटे की डिस्टेंस ट्रेवल करके हमारे क्लिनिक में आ रहे हैं कोई दापोली छः घंटे की डिस्टेंस कई कंज्यूमर्स हमारे कोलकाता से सेकेंड डे ऑफ द क्लिनिक लॉन्च आए हैं तो हम चाहते हैं कि जब आयुर्वेद ये कपल्स को वो ड्रीम दे सकता है पेरेंट्स बनने का तो हमारे ब्रांड के द्वारा वो जहाँ पर भी रहे uh, महाराष्ट्र में और पूरे भारत में उनको ये फैसिलिटी और ये सोल्यूशंस हम जरूर देना चाहिए थोड़ा प्राइस कम्पेरिजन हाँ जी तो गायनोवेदा के जो मेडिसन्स हैं वो ऑथेंटिक आयुर्वेदिक हर्ब से बने हैं ये हंड्रेड परसेंट नेचुरल विदाउट एनी केमिकल्स विदाउट एनी प्रजर्वेटिव हैं ये रफली ऑन एन एवरेज ये पूरे ट्रीटमेंट जो छः से नौ महीने ऑन एन एवरेज एक कपल को लेना पड़ता है इसका कॉस्ट एनीवेयर बिटवीन ट्वेल्व थाउजेंड टू फिफ्टीन थाउजेंड जो आज मिल रहा है फर्टिलिटी ट्रीटमेंट आई यू वो देखेंगे वो एनीवेयर ऑन एन एवरेज थ्री लैक्स से लेके फाइव लैक्स के रेंज में जाता है तो कि आता मैं जोड़ा सगै बाय भेट लेना ट्रीटमेंट दिए सपल्स तो न त्याच्यामध्ये सगळं काही करून झाल्यानंतर म्हणजे आय यू आय झालं आय व्ही एफ झालं सगळ्या ट्रीटमेंट झाल्यानंतर जेव्हा ते गायनोवेदाकडे येतात त्याच्यापेक्षा माझं असं म्हणणं आहे की ते जर लवकर आले राईट तर ह्या सगळ्या ट्रीटमेंट्समुळे त्यांच्या शरीराचं जर, शरीरा जर काही नुकसान होत असेल अंड्यांची संख्या कमी होणं शरीरात वेगळे काही हॉर्मोनल बदल होणं त्याच्या आधी जर ते गायनोवेदाकडे आले जेवढ्या सगळ्या कपल्सनं मी भेटले त्याच्यामध्ये खूप साऱ्या कपल्सना पी सीओडीचा त्रास होता ह्याच्या व्यतिरिक्त पण वेगळेच सारे त्रास असू शकतात पण मला असं वाटतं की या सगळ्या कपल्सनी हॉर्मोनल ट्रीटमेंट्स आय यू आय आय व्ही एफ हे सगळं केल्यानंतर आयुर्वेदाच्या ट्रीटमेंटकडे वळण्यापेक्षा ह्या सगळ्याच्या आधी जर त्यांनी हे चूज केलं तर त्यांना लवकरात लवकर रिझल्ट मिळतील त्यामुळे आयुर्वेदानी जेव्हा ते कन्सीव्ह करण्याचा प्रयत्न अगदी सुरुवातीलाच करतील त्यावेळी त्यांना लवकरात लवकर रिझल्ट मिळू शकतो आणि त्याच्याबरोबरच बाकीचे जे प्रॉब्लेम्स होतात ज्याच्यामध्ये खूप सारा वेळ गेल्यानं अंड्यांची संख्या कमी होणं किंवा रिपीटेड एबॉर्शन्स होणं असे त्राससुद्धा त्याच्यामुळे टाळता शकता। येऊ शकतात ते दिल्या जातात ह्याच्यामध्ये मेडिसिन्स तर आहेतच आणि अगदी सोपे फॉलो करण्यासारखे दहा नियम फक्त सांगितले जातात ज्याला आम्ही गायनोवेदिक डाएट असं म्हणतो हे फॉलो केल्यानंतर रिझल्ट लवकरात लवकर मिळण्याची शक्यता आहे